The chapter The Happy Prince. Now, there stood the statue of the Happy Prince on a tall column in the city. सिटी के सबसे ऊंचे वाले कॉलम में बना करके हैप्पी प्रिंस का स्टैच्यू को रखा गया था, एस्टेब्लिश किया गया था. He was gilded all over. He had thin leaves of fine gold. He had two bright sapphires of ice, a large ruby gloss on his sword hilt. A little swallow came and sat on the statue. He decided to spend the night on it. But as he was going to sleep, a large drop of water fell on him. The swallow was amazed. जब उस स्टैच्यू को सिटी के कॉलम पे रखा गया था, प्रिंस के हैप्पी प्रिंस का, फिर वहां जो एक शैलो बर्ड जब रात को गुजारना चाहे, जब वो नीचे आराम करने लगी, उनके ऊपर कुछ पानी की बूंद गिरा. और वह क्या था? हैप्पी प्रिंस की आंसू था. देयर वॉज नो क्लाउड एट इट रैन. न कोई बारिश हुई, न कहीं बादल लगा है. द सेकेंड ड्रॉप ऑफ वाटर मेड द सैलो डिसाइडेड टू फ्लाई ऑफ. जैसे सेकेंड बार फिर ड्रॉप गिरा तो अब सोचा कि मुझे यहाँ से कहीं जाना पड़ेगा. द थर्ड ड्रॉप ऑफ वाटर मेड हिम टू लुक एट द स्टैच्यू. इट वॉज वीपिंग. जब वह थर्ड वाटर ड्रॉप गिरा, देन वह सैलो बर्ड, अब वह सोचने लगा कि मुझे देखना चाहिए. और वो जब देखा तो देखा कि प्रिंस जो है रो रहा है और उनकी आंखों से आंसू गिर रहा है. The statue spoke to the swallow. It said that when it was alive, it had not known what tears were. जब मैं जिंदा था तो मैं तो कभी समझा ही नहीं कि टीयर्स क्या होते हैं, आंसू क्या होते हैं. His courtiers called him a happy prince. Now he sat very high. लेकिन आज मैं बहुत ऊपर में हूँ. लोग मुझे सबके सब बोला करते थे हैप्पी प्रिंस. He saw the miseries of the city. The happy prince told the swallow that there lived a woman far away. सैलो बर्ड को प्रिंस ने बोला कि बहुत दूर में एक वुमेन है. She was seamstress. She was embroidering flowers on the satin gown of the queen's maid of honor. The maid was to wear it at the next court ball. In the bed lay ill her little boy. He was suffering from fever. The happy prince asked the swallow to pick the ruby from his sword hilt. एक काम करो, मेरे स्वॉर्ड में, मेरे तलवार में जो रूबी, इतनी कीमती जो स्टोन लगे हुए हैं, आप क्या करो, उस लेडी को दे आओ, क्योंकि उनके बच्चे जो है बीमार है. ही शुड गिव दैट टू द वुमेन. और ऐसा उस वुमेन को देने के लिए बोला गया. First the swallow said that his friends had gone to Egypt. अब सैलो ये सोच रहा है कि मेरे जितने भी फ्रेंड्स हैं सबके सब तो इजिप्ट चले गए और मैं सिर्फ बचा हूं. और मैं आज यहाँ आया था सोने के लिए, रात बिताने के लिए, और आज मुझे हैप्पी प्रिंस कुछ काम दे दिया जा रहा है. He was waited for in Egypt, but the happy prince requested him to stay one night. The swallow agreed. He picked up the ruby and flew to the woman's house. He put the ruby near the woman's thimble. He also fanned the boy's forehead. The boy felt a bit better. उन्होंने अपने पंख से उनके फोरहेड को थोड़ा सा हवा भी लगाया और वो अब अच्छा हो गया पहले से उनके बच्चे लेडी का. He sank into a deep slumber. The swallow flew back to Happy Prince. He felt warmer thought it was cold. The happy prince told him that it was because he had done a good act. The swallow wanted to fly to Egypt, but the happy prince told him to stay there one more night. वो चाहता था चले जाओ, लेकिन हैप्पी प्रिंस चाहता था कि सैलो कम से कम एक रात और मेरे साथ बिता ले. He told the swallow there that he saw a playwright in a little room. He was trying to finish a play for director of the theater, but he was too cold to write. He was hungry also. He asked the swallow to pluck one sapphire from his eye. बोला कि मेरी आंख से फिर एक मोती निकालो
और उसे भी तुम दे आओ उस डायरेक्टर को, थिएटर के डायरेक्टर को, एंड गिव दैट टू द प्ले राइट, ताकि वो अच्छे से प्ले राइट कर सके। द प्ले राइट सॉ द सफर, ही वॉज हैप्पी, नो ही होप टू द फिनिश द प्ले। अब वो प्ले बहुत अच्छा से कर सकता है फिनिश, डायरेक्टर। The Swallow went to the Happy Prince. She told him that he had come to bid him goodbye, but the Happy Prince asked him to stay one more night. लेकिन फिर वो हैप्पी प्रिंस से कहा कि एक रात और रुक जाओ। The Happy Prince told the Swallow that there was a little match girl in the square below. All her matches had fallen in the gutter. Her father would beat her if she didn't bring home some money. बोला कुछ गर्ल जो वहां पे मैच कर रहे हैं, आज उनके पापा उनके बहुत डांटेंगे यदि कुछ दे करके नहीं जाता। यानी मरने के बाद भी आज स्टेच्यू में भी हैप्पी प्रिंस को बहुत सारे दुख दर्द उन्हें फीलिंग होते जा रहा है, और अभी भी वह दूसरे को हेल्प करना चाहता है। शी वॉज क्राइंग, कौन? मैच गर्ल। ही आस्क्ड द सालर टू प्लग आउट द सैफियर फ्रॉम हिज अदर आई। उनके दोनों आंखों में सैफियर का आंख में आइस में लगा हुआ था, और स्वाड पे भी था, स्वाड वाले दे चुका है, वन आइस का भी दे चुका है, वन आई का दे चुका है, अदर आई बचा हुआ है। बोला कि इट विल बेटर कि आप क्या करो, उस लिटिल मैच गर्ल को आप दे दो। द सालो फ्लू विद द सैफियर, और सैफियर के साथ साथ आज क्या कर रही है, वो बर्ड उड़ करके उन्हें गर्ल को देने जा रही है। He put the sapphire into the little girl's hand, आज उसके हैंड में मिल गया। Now the सालो flew back to the happy prince. He told the prince that he would stay with him as he had gone blind. अब आप तो ब्लाइंड हो गए, आपके दोनों आंखों में जो स्टोन था, सफेद था, वो भी आपने किसी को दे दिया। अब आपके पास तो कुछ नहीं है, आंख से अंधे हो चुके हो। The happy prince asked him to fly over the city and tell him what he saw. बोला कि एक काम करो, अब तो मैं देख नहीं पाऊंगा, मेरी आंखों से तो सब निकाल लियो आपने, आपने निकाले हो, आपको मैंने देने बोला तो अब चला गया है, बट अब मैं उस सिटी को कैसे देखूंगा? तो आप क्या करो, फ्लाई करो, उड़ उड़ के जाओ और मुझे बताओ कि क्या देखे हो, अब मुझे बताओ। He also told the swallow that the most marvelous thing was human suffering and human misery was the greatest mystery. बोला सबसे बड़ी बात यही है, human suffering and the human misery was the greatest mystery. The swallow flew over the city. He saw hungry children. He also saw many poor people. The happy prince asked him to take leave after leave of the fine gold over his body and give to them. The poor now laughed and the children played. बोला एक काम करो, मेरे आंख में कुछ नहीं बचा, लेकिन मेरी बॉडी के ऊपर अभी भी गोल्डन लीफ है, सोने की परत है। एक काम करो, जो तुम उस सिटी में देखते हो कि भूखे बच्चे हैं, गरीब आदमी है, इन्हें ये गोल्ड लीफ भी दे दो, सो दैट सबके सब खुश रहे। देन देयर केम द स्नो एंड देन फ्रॉस्ट। आज वो समय बीता गया और मौसम भी चेंज हो गया। Everything looked white. The poor little swallow grew colder and colder, but he didn't leave the happy prince. आज वो swallow bird जो है, वो ठंड पे ठंड उसे लगते जा रही है, लेकिन वो प्रिंस को छोड़ना नहीं चाहता। However, he could no longer keep himself alive. और वो इसे खुद फीलिंग आने लगा, इस तरह से इतना जो ठंड पड़ रहा है, तो मे बी कि वो जिंदा नहीं रह पाएगा, मर जाएगा। He at last knew that he was going to die. The swallow asked the prince to let him kiss his hand. The prince told him that he was happy he was going to Egypt, so he told him to kiss him on the lips. But the swallow told him that he was not going to Egypt. बोला अब तो मैं जा भी नहीं रहा हूं, क्योंकि अब जाने लायक बचा ही नहीं हूं। He was going to the house of death. आज मैं वहां जा रहा हूं जहां जिंदगी नहीं है। He was going to the house of death and he fell down dead. और वो इस तरह से डेड हो गया। वो बर्ड, सैलो बर्ड, आज वो मर गया और वो इजिप्ट तक भी नहीं जा पहुंचा। और वो हैप्पी प्रिंस स्टेच्यू होने के बाद भी
वो अपने सिटी पर्सन को, सिटी के सिटीजन को, वो अभी भी गरीबों को खुश देखना चाहता था और वह जहां तक हो पाया अपने ऊपर की सब कुछ देता ही चला गया। At that moment, there appeared a crack inside the statue. स्टेच्यू से क्रैक आने लगा, आवाज होने लगा। The heart of the happy prince broke into two. The dead shallow lay at its feet. उनके पैरों के पास उनका डेड शैलो बर्ड, मरा हुआ बर्ड था। The next morning the mayor and the town councillor came that way. अगले दिन जब सुबह सुबह उस सिटी का मेयर एंड काउंसिलर जब वहां से पास हो रहा था, they looked at the statue. स्टेच्यू पर देखा। They declared that the happy prince was no longer beautiful. पहले तो बहुत सुंदर था, अच्छा दिखता था, लेकिन आज वो दिखता ही नहीं कुछ, क्योंकि उसके सब कुछ है नहीं उसके पास। So he was no longer useful. Then they melted the statue in a furnace. यदि वो सुंदर दिखता ही नहीं है, उसके ऊपर में कुछ है नहीं, it will better कि हम उसे क्या करें, नष्ट कर दें, वहां से हटा दें। But the broken heart didn't melt. It was thrown away. लेकिन उसके अंदर जो दिल था, वो टूटा हुआ दिल, वो मेल्ट नहीं हो पाया, वो मिक्स नहीं हो पाया और वह कहीं दूर चला गया। God asked one of his angels to bring him the two most precious thing in the city. The angel brought him the leaden heart of the happy prince and the dead bird. God told that in the garden of paradise the little bird would sing forever and the happy prince would praise him forever in his city of gold. ये सोने का जो शहर है, ये गोल्डन सिटी में, अब ये गॉड ने बोला, अपने एंजल्स को बोला, दिस इज नॉट एंगल्स, दिस इज एंजल्स। भगवान ने अपने एंजल्स को बोला, गॉड ने अपने देवी देवताओं से बोला, ये जो दो प्रीशियस थिंग है सिटी के, वन इज हैप्पी प्रिंस एंड अनदर इज सैलो बर्ड, उस दोनों को उस सिटी में, उस गार्डन ऑफ पैराडाइज में वैसे रखो ताकि वो बर्ड हमेशा रहे, सिंग करते रहे और हैप्पी प्रिंस हमेशा उन्हें प्रेज करते रहे सदा के लिए। थैंक यू सो मच।